गाइज आप लोग ये छोटा ट्रैक्टर और महिंद्रा थार के टग ऑफ वार देख रहे होंगे। तो गाइज क्या होगा अगर बड़े ट्रैक्टर से महिंद्रा थार की टग ऑफ वार कराया जाए, तो गाइज देखेंगे कौन जीतेगा। तो गाइज पूरा वीडियो जो देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। गाइज इस वीडियो का सारा क्रेडिट द एक्सपेरिमेंट टीवी यूट्यूब चैनल को जाता है। वैसे गाइज आपको क्या लगता है कौन जीतेगा, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तो गाइज देखिए यहाँ क्लियर विनर महिंद्रा थार हो गई।